या वेदर चेंजिंग की वजह से आपको भी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और म्यूकस जैसे मसाइल का सामना है, तो ये कुछ टिप्स है। 1 ग्लास गर्म पानी, उसमें 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच लेमन जूस ऐड करें। लेमन जूस विटामिन सी से भरपूर है और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ की वजह से ये उन जर्म्स के खिलाफ फाइट करता है जो कि नज़ला और ज़ुकाम फैलाने का बाइस बनते हैं। हनी हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है। एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से कफ और कोल्ड में रिलीफ के लिए हमारा बेस्ट पार्टनर है। नमक और लौंग मिले पानी से स्टीम लें। लौंग एंटीवायरल प्रॉपर्टीज रखता है और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है ताकि हमारी बॉडी हेल्दी और सेफ रहे। और अगर आप चाय का इस्तेमाल करते हैं तो चाय में लौंग शामिल करें। स्टे सेफ।